मैं पागल है क्या, तेरे को आवाज ही नहीं आ रही? 2 मिनट में आ गया। 2 मिनट नहीं हो रहे मैं। हेलो गाइस। जाम ना लग रखा हो, घुस जाऊंगा वरना। आज क्या हो रहा है भाई? भाई देख रहे हो आज कैसी शुरुआत हो रही है हमारी, खड्डे खड्डे। भाई चार्ज हो रखा है बाइक को देख के। कई दिनों बाद चला रहा हूँ, बहुत अच्छा लग रहा है। डेली चलाता ना वो चीज़ ख़त्म हो जाती है कि भाई सोचते हैं अपनी तो ये जब मर्जी चला देंगे। ऐसे मत सोचो भाई, बहुत मुश्किलों से मिलती है सेकेंड हैंड भी। मैंने सेकेंड हैंड ही लिया भाई, तो कदर करो यार चीज़ों की। मेरी पिछली नंबर प्लेट गिरी पड़ी है, अगर किसी ने रोका भाई लंगा लग जाएगी।
भाई ये रैंडम ब्लॉग है, वैसे ही मेरे को किसी ने बुलाया है एज ए फ्रेंड। फेस तो मैं नहीं दिखाऊंगा, बाकी देखते हैं कितनी देर के लिए मैं घूम फिरी। वही पापा का फ़ोन जब मर्जी आ सकता है, क्योंकि पापा को थोड़ा कोल्ड वगैरह हो रखा। अभी 6:30 बजे हैं, 7 साढ़े 7 बजे तक चलेंगे। देखते हैं वो खड़ी कहाँ पे है। अभी यहाँ पे क्या हो गया, खाकी शाह ये रहा। अबे हम जा कर रहे हैं वैसे। आप लेके जा रहे हो? मैं तो वैसे ही आया हूँ घूमते फिरते। चला बैठ, फिर देखते हैं। और साइड जाओगे? नहीं नहीं, वापस चलते हैं। ऊपर हाइट है। मास्क नहीं लाई, मास्क नहीं लाई। यार पागल, जाम पता कितना लग रहा जाते हुए? ना जाते हुए, और हमारी लाइटों पे। आधा भाई तू आ जा। पकड़ पकड़ ले। नहीं वैसे ही। क्या काम था मेरे को पिंजौर में, लेकिन वो काम मेरा हो चुका है। बस वैसे ही निकाल ली फिर। मैं कहा वरना सूरज ले जाएगा। क्या लानी तो थी, लेकिन देख बारिश का भी पता नहीं, अभी कुछ भी जब मर्जी हो सकती है।
पागल इसकी पावर। चल मैं पावर चेक कराता हूँ फिर चलाइए अगर जो चलाएगी तो। ठीक है हाँ अभी ठीक है। अबे मैं पहले पावर टेस्ट करा दूँ तेरे को क्या पावर है इसकी, तेरे को ऐसे समझ में नहीं आएगी। तू पकड़ के तो बैठ। दिमाग खराब है तेरा? छोड़ देना क्या होगा? क्यों छोड़ देना? क्या? अबे तू अड्डे से पैदल चल जियो ना। पैदल नहीं जाएगा। तेरी तेरी